Hi everyone, welcome back to my channel. It's Easy Official and welcome back to one more exciting सा vlog. यार देखो, ये थीम देखकर तो समझ आ ही गया होगा, विंटर्स आ गए हैं और विंटर्स में अगर आपने बॉनफायर नहीं किया, ये नाइट पार्टीज नहीं करी ओपन में, तो फिर क्या किया एग्जैक्टली इस आज के वीडियो में हम यही करने वाले हैं। इस व्लॉग में आप यही एंजॉय करने वाले हो, नॉट जस्ट दैट, थोड़ा बहुत ट्रैवल, थोड़ा बहुत खाना, एज ऑलवेज जो मेरे व्लॉग्स में होता है। तो चलो विदाउट फर्दर मच अडू, लेट्स गेट स्टार्टेड विद द वीडियो। ऑल्सो इंस्टा पर जरूर फॉलो कर लेना। लास्ट ईयर अराउंड दिस टाइम वी हैव हैड सो मेनी बॉनफायर्स, गजल नाइट, डांस नाइट, कुकिंग नाइट, बहुत कुछ किया था। बट दैट टाइम आई वॉजंट इनटू व्लॉगिंग एंड स्टफ, बट मैंने काफ़ी कुछ रील्स के फॉर्म में शूट किया है एंड मेरे इंस्टा पर अवेलेबल है, साइड में अभी फिलहाल आप देख रहे हो। सो डू नॉट फॉरगेट टू फॉलो मी ऑन इंस्टा। लेट्स गेट स्टार्टेड। फिलहाल वेट, लेट मी जस्ट टर्न द कैमरा। आज यहाँ पर काफ़ी अच्छी सी हम कुछ गेम्स प्लानिंग है, देन वी आर गोइंग टू डू बॉनफायर, काफ़ी सारा टेस्टी फूड होगा, थोड़ा बहुत बॉनफायर के लिए। और आई गेस ये विजिबल है कैमरे में, काफ़ी सारी लकड़ियाँ आ गई हैं यहाँ पर। सो मैं दिखाती हूँ थोड़ा सा एक्शन, बाकी कैच करूँगी रात में। आई थिंक सो उस टाइम पे इतनी बात नहीं कर पाऊंगी। नॉट टॉक मच एंड गिव यू अ सिटिंग अरेंजमेंट है, इसके पीछे म्यूजिक सिस्टम है, वो जो आप देख रहे हो यहाँ पर बॉनफायर होने वाला है। कुछ हमारे काउंटर्स यहाँ पर होंगे, कुछ काउंटर्स यहाँ पर होंगे, लाइट्स वगैरह भी सब ऑन हो जाएगी। तो चलो फटाफट से कैच करते हैं। फ्रेग्रेंस आ रहा है, हमारे पास इतनी वैरायटी है। वी हैव मटन, वी हैव चिकन, वी हैव पनीर फॉर वेजिटेरियंस। सो ऑल सेट, हमारा पूरा काउंटर सेट है, हमारा बारबेक्यू सेट है, हमारा बॉनफायर सेट है। म्यूजिक बस हम स्टार्ट करने वाले हैं, चलते हैं एंड हैव फन। अ लिटिल स्नीक पीक एंड ही इज मिस्टर मोंडलदा। हाय मोंडलदा। हाय नेहा। हियर वी हैव हॉट चॉकलेट। टाइलें लग रही है जी, टाइलें लगी, हॉट चॉकलेट बन गई और तुम जा रही हो। यम। The next day, Christmas is round the corner. मैं enjoy कर रहा हूँ फिलहाल rum cake and a sip of coffee. बहुत ही बुरा लगता है खाते टाइम बात करना। मैं इसको फिनिश करती हूँ। the next day, थोड़ी सी शॉपिंग करी है डीकैथलॉन से, सो सोचा लेट मी जस्ट शेयर इट विथ यू। सो कुछ नहीं है, बहुत बेसिक सा स्टफ है, लोअर एंड ये अमेजिंग सा बैग। आई हैव गॉट दीज टू, एक गिफ्ट करने के लिए, एक मेरे खुद के लिए। दिस पेयर ऑफ शॉर्ट्स एंड अगेन ये क्या है, अच्छा ये फुल लोअर है। अगेन दिस इज ऑल्सो फुल लोअर। देन वी हैव दिस जो आई थिंक सारी ही जनता पहनने वाली है, एंड वी हैव दिस पफर जैकेट। सो या दैट्स इट। सो आई थॉट कि चलो यार ब्लॉग कर रहे हैं, इस पर शेयर करूँ। अच्छा मैंने ना कुछ और ग्लॉसेस एंड ऑल भी लिए हैं, माइट शेयर दोज टू। दिस वॉजंट द पार्ट ऑफ द प्लान, बट क्योंकि मैंने ये वीकली रीस्टॉक किया है अपनी वेजीज तो बस वही सोचा कि सुंदर सुंदर दिख रहा है, लेट मी जस्ट शेयर इट विथ यू। सो व्हाट डू वी हैव हियर, वी हैव पोटैटोस जो नए नए हैं और सुंदर सुंदर है, इसके तो इतने मस्त आलू के गुटके बनेंगे ना। देन वी हैव दिस फ्रेश प्रिटी लुकिंग धनिया, वी हैव प्याज, वी हैव बीटरूट, गाजर, टमाटर, मिर्ची, बीन्स एंड ये मेरे पास अभी लास्ट वीक का रखा हुआ है अनार, ककड़ी एंड वी हैव व्हाट इज दैट, लेमन।
और अंडे रीस्टॉक कर लिए हैं हमने, बटर भी है, हमने रीस्टॉक कर लिया है ब्रेड, एंड वी हैव दिस ब्यूटीफुल फ्लावर ब्रोकली। सो बहुत सिंपल है, आई थिंक बहुत इजीली गेस कर पाओगे कि आज क्या बनने वाला है। नहीं? ओके, लेट मी हेल्प यू। आज हम बनाने वाले हैं सॉटेड वेजीज, बटर में सौते करने वाले हैं इसको, हम डालेंगे ये, एंड ये मैं बनाऊंगी शाम को एक्चुअली, तो शाम तक ये स्प्राउट्स हो जाएंगे, एंड मे बी एक सनी साइड अप। तो ये है मेरा पूरा आज का और डिनर। बाकी उसको भी मैं ट्राई करूंगी कि मैं आपको दिखाऊं। ऑलराइट जी, आ गए अपने स्टेशन पर। सो ये हमारी वेजीज हैं, एक दिन रह गया था ये बाहर ही, सो ये पूरा ना आई गेस इसमें तो ज़्यादा दिख रहा है यार, इतना येलो है नहीं जितना ये दिख रहा है। सो कंप्लीट ब्रोकली हेड ले लिया है, बीन्स ले लिए हैं, कैरेट ले लिया है, बटर ले लिया है, एंड वी हैव आवर स्प्राउट्स रेडी। देखो कितने अच्छे से स्प्राउट्स हो गए हैं। फटाफट से इसको सौते कर लेते हैं। इट्स प्रीटी सिंपल, बट फिर भी मैं आपको बोर करूंगी तो मैं दिखाऊंगी, ऑल्दो फास्ट फॉरवर्ड शॉट्स में दिखाऊंगा। प्रीटी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी, तो उसमें कोई इशू नहीं आएगा। एंड हाँ, हमने साथ में धनिया भी वॉश कर लिया है, इसको लास्ट में डालेंगे गार्निश करने के लिए। चलो लेट्स गेट स्टार्टेड। देखो रेडी है मस्त हमारा स्प्राउट्स ब्रोकली, सौते कर लिया है हमने, इसको मस्त मिक्स कर लिया है, धनिया डाल दिया है, बहुत बढ़िया सी खुशबू आ रही है। बहुत ऐसे ना पकी नहीं है वेजीज, बट दैट्स द ब्यूटी एक्चुअली, आई वोंट माइंड। थोड़ी थोड़ी कच्ची सी। पहले मैंने सोचा एक एग भी बनाऊंगी सनी साइड अप, बट अभी इसकी क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा लग रही है। सो फॉर नाउ तो नो, ड्रॉप द आइडिया। सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? एंजॉय। नहीं कम नहीं एक्चुअली, आई वोंट शूट माई सेल्फ। सो यहीं पे दिस इज फॉर यू ऑन कैरेट, दिस इज फॉर यू on beans, this is for you, broccoli, this is for you, और तो क्या स्प्राउट्स, चलो स्प्राउट्स भी खा लो, this is for you। अब मैं जा रही हूँ, अब मेरे मुंह में पानी आ रहा है इस पे। ओह अच्छा वेट, पानी से याद आया नहीं। सो इट्स टाइम फॉर नींबू। फटाफट से ये डाल देती हूँ एंड मैं इसको खाती हूँ। आप भी बनाओ अपना जिस भी टाइम में, टाइम तो खैर जिस भी टाइम में देख रहे हो, ब्रेकफास्ट लंच डिनर किसी में भी चल जाएगा यार। See how appetizing this is. Wonderful. Chalo, I'm going to eat this now. और देख लो यार, I prefer more and more नींबू। The next day. Alright, I hope you liked today's vlog. I enjoyed so much being in the moment. अगर आपको अच्छा लगा हो, so do not forget to like the video, share it with your friends and family, and do not forget to subscribe to my channel. इस चैनल पर ढेर सारा फन हम करते हैं, at least the way I see life. So please उसके लिए ज्वाइन करो, सब्सक्राइब करो, फॉलो करो on Instagram. My Insta handle है itsEasyOfficialR. Also go check the description box. सारी ही playlist मिल जाएगी साइड में, अभी देख ही भी रहे हो आप, तो काफ़ी सारा कुछ है यार यहाँ जो करते रहते हैं। Be a part of this family. जल्दी मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग से व्लॉग या वीडियो के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय, स्टे कम्फी, कोजी, हैप्पी विंटर्स। मिल रहे हैं, और डालो, चल रहा है ना वीडियो। अब स्टार्ट हुआ है दूसरा।